आपको जानकर ये हैरानी होगी कि भारत के महाराष्ट्र राज्य का राजकीय पक्षी हरियल एक ऐसा पक्षी है जो अपने पैर कभी भी जमीन पे नहीं रखता। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, ये अपने पैर कभी भी जमीन पे नहीं रखता। वो ऐसा इसलिए क्योंकि इन पक्षियों को ऊंचे ऊंचे पेड़ वाले जंगल पसंद होते हैं और यह अपना घोंसला अक्सर पीपल और बरगद के पेड़ पर बनाते हैं। अधिकतर हरियल पक्षी झुंड में ही नजर आते हैं। तो गाइज, ऐसे ही और भी अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें।